तो बड़ों को नमस्कार, छोटों को प्यार। मैं हूं निखिल, आप सबका यार। तो मैं आपको यूट्यूब एंड अनदर सोशल मीडिया रिलेटेड न्यूज़ देने वाला हूं। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे एल्विस यादव के बारे में। तो एल्विस यादव का मेन चैनल पे बहुत जल्दी एक नया वीडियो आ रहा है। तो उस वीडियो का अपडेट देते हुए उसने इंस्टाग्राम के स्टोरी पे ये पोस्ट किया। मेन चैनल पे एक वीडियो आ रही है कुछ दिनों में, उसके बाद आएगा ये रोस्ट। तो मतलब मेन चैनल में वीडियो अपलोड करने के बाद वो ये सस्ता वाला जोकर को रोस्ट करने वाला है। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। तो अगले न्यूज में हम लोग बात करेंगे हर्ष बेनीवाल के बारे में। तो आप सबको तो पता ही होगा, इंस्टाग्राम में एक नया सिस्टम लॉन्च हुआ है रील करके। तो हमारे देश के चपड़ी टिकटॉकर्स ने उस पर वीडियो डालना शुरू कर दिया है। तो हर्ष बेनीवाल ने किया है उन चपड़ी टिकटॉकरों की रोस्ट। ये मेरे भाई बंधु जो रील्स पे वीडियो डाल रहे हैं, उनको एक बात सच बता दूं, टट्टी चाहे खेत में करो या 5 स्टार होटल में, टट्टी टट्टी होती है, ठीक है। और टट्टी ना बाथरूम में अच्छी लगती है, मेरे इंस्टाग्राम फीड पे नहीं। तो यहाँ टट्टी मत करो, वो टिकटॉक पे सही थी। प्लीज़ इसको टट्टी खाना मत बनाओ। तो मेरी बात का बस ये मतलब था कि इंस्टाग्राम पे रील आ चुका है, तो उस पर कुछ अच्छा कंटेंट डालना, कुछ जिसको देखे हंसी आए, मज़ा आए, कुछ टैलेंट लगे, ठीक है। ये मत करने लग जाना जोकर वाला मुंह ये वाला, या आजा तुझे चांद पे लेके चलूँ, चांद को तेरी गांड दिखानी है। कुछ अच्छा डालना प्लीज़। तो अगले न्यूज में हम लोग बात करेंगे फ्लाइंग बीस्ट के बारे में। तो फ्लाइंग बीस्ट का गेमिंग चैनल पे कल फर्स्ट टाइम वो लाइव आया था। तो उस चैनल में भी वो क्रॉस कर चुका है 1 मिलियन सब्सक्राइबर। तो उसका रिएक्शन आप देख सकते हैं। Our first live stream just ended। बहुत ही मज़ा आया और बहुत ही ऊपर नीचे फकअप जो हुए, क्योंकि पहला स्ट्रीम था तो समझ नहीं आ रहा क्या करूँ। मेरे को बहुत मज़ा आया एंड वी हिट 1 मिलियन सब्सक्राइबर्स व्हाइल वी वर लाइव ऑन यूट्यूब। थैंक यू सो मच एवरीवन। अगर ये फिर से सब्सक्राइबर्स कम नहीं हुए तो अच्छा लगेगा। पता लगा सुबह उठा तो 1 मिलियन से कम हो गए। बहुत मज़ा आया। थोड़ा सा बेयर विद मी, आई एम वेरी न्यू विद स्ट्रीमिंग, बट धीरे धीरे सीख जाऊँगा। जैसे आपने इतना प्यार दिया, सब्र से मेरे को देखा, इस पर भी मेरे को उतना ही टाइम दे। थैंक यू सो मच। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, कमेंट एंड शेयर जरूर करना। और अगर चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना। तब तक लिव योर लाइफ, लिव योर ड्रीम।